गूगल ने एंड्रॉइड फ़ोन ऐप के लिए ऑडियो इमोजी मुतारिफ करा दिया। सार्फिन को कॉल्स के दौरान साउंड इफेक्ट भेजने की सहूलत देगा। गूगल ने अपनी फ़ोन ऐप में ऑडियो इमोजी फीचर मुतारिफ करवाना शुरू कर दिया है, जिससे एंड्रॉइड सार्फिन के लिए फ़ोन कॉल्स में दिलचस्प मोड़ आ गया है। गूगल ने एंड्रॉइड सार्फिन के लिए एक नया फीचर मुतारिफ कराया है जो फ़ोन कॉल्स में दिलचस्प मोड़ लाता है। कंपनी ने अपनी गूगल फ़ोन ऐप में ऑडियो इमोजी फीचर मुतारिफ करवाना शुरू कर दिया है, जिसकी मदद से सार्फिन कॉल के दौरान साउंड इफेक्ट्स भेज सकते हैं।